दोस्तों स्वागत है आपका नमस्ते इंडिया चैनल में। हम फिर आपके लिए उपस्थित है अपडेट और अलर्ट खबर की। बात कर रहे हैं मौसम विभाग की। मौसम विभाग ने जारी की है चेतावनी, मानसून से पहले आने वाला है मैकून तूफान। दोस्तों फिर से तूफान की आहट सुनाई दे रही है मौसम विभाग को और जल्द ही तूफान आने वाला है, जो कि जस्ट मानसून के पहले आने वाला है, क्योंकि मानसून की दस्तक 48 घंटे के अंदर देश में होने वाली है, ऐसी मौसम विभाग की भविष्यवाणी है। तो अब उसके पहले आने वाला है मैकून तूफान। आइए जानते खबर को विस्तार से। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा, आपने यदि तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाएं, इससे आपको ऐसे ही अपडेट और अलर्ट न्यूज तुरंत मिलती रहे। दोस्तों भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने शनिवार को भयंकर चक्रवाती तूफान मैकून के बारे में चेतावनी जारी की है और आईएमडी ने कहा है कि भारत की साउथ वेस्टर्न कोस्टल लाइन के पास वेस्ट सेंट्रल अरब सागर में हवा की रफ्तार 90 से 100 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच सकती है। भारतीय मौसम विभाग ने जो है शनिवार को यह चेतावनी जारी की थी, जो कि उन्होंने कहा था कि मानसून के पहले कभी भी आ सकता है यह चक्रवाती तूफान मैकून। और आईएमडी ने कहा है कि भारत की साउथ वेस्टर्न कोस्टल लाइन के पास वेस्ट सेंट्रल अरब सागर में हवा की रफ्तार अधिक रहेगी और आईएमडी के अनुसार जताया है कि समुद्र में लहरें 3 मीटर से लेकर 3.2 मीटर तक ऊपर जा सकती है। विभाग ने मछुआरों को सलाह दी है कि वह अगले 12 घंटे यानी कि आज के दिन 12 घंटे तक वेस्टर्न अरब सागर में मछली पकड़ने न जाए। गोवा सरकार ने जीवन रक्षा के लिए समुद्री तट पर हस्ती मरीन को तैनात कर दिया है। सरकार ने लोगों के समुद्र के नजदीक आ जाने पर रोक लगा दी है। भारतीय मौसम विभाग ने कहा है कि तूफान अधिकतम 170 से 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आ सकता है और इसकी रफ्तार 200 किलोमीटर प्रति घंटे की भी हो सकती है। इसे अत्यधिक खतरनाक चक्रवाती तूफान बताया जा रहा है। मैकून चक्रवाती को सुबह अरब सागर में प्रवेश कर चुका है। खबरों के मुताबिक शुक्रवार को अरब प्रायद्वीप के सोपन और यमन में मैकून ने भारी तबाही मचाई थी। तेज हवा और भारी बारिश के चलते ओमान के सलालाह शहर का हवाई अड्डा कई घंटों तक बंद रहा। इसके अलावा यहां से 40 लोगों के लापता होने की खबर भी सामने आई। साथ ही जानवरों के बाढ़ में बहने की खबर भी है और विभाग का कहना है कि गोवा और महाराष्ट्र के तटीय इलाकों में तेज हवा के साथ साथ बारिश भी हो सकती है। इस तूफान से मछुआरों को भी विशेष तौर पर सावधान रहने की सलाह दी गई है। इस बीच मौसम विभाग ने देश में मानसून को लेकर भी पूर्वानुमान जारी किया है। इसमें एक बार फिर मानसून के तय वक्त से पहले दस्तक देने की उम्मीद जताई गई है। अगले 3 से 4 दिन के भीतर अंडमान निकोबार द्वीप समूह के अलावा बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पूर्वी हिस्से, रायलसीमा, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में कुछ तटीय इलाकों में बारिश हो सकती है। दोस्तों यदि आपके लिए अपडेट और अलर्ट खबर इसी प्रकार की अपडेट खबर प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, इससे आपको ऐसी अपडेट खबर तुरंत मिलती रहे, क्योंकि हर काम की खबर आप तक पहुंचाना है हमारा लक्ष्य। इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे जानकारी के साथ। तब तक दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। नमस्ते इंडिया।